This is an ABP Life podcast. Hi guys, welcome to another episode of Bollywood Binge and Beyond. I am your host Niharika Nanda and once again I'm here with a beloved guest of mine. अब हमारे शो में एक नाम आता है जिसका नाम है बिंज. इनकी रील्स एंड इनके यूट्यूब शॉर्ट्स एंड इनके यूट्यूब वीडियोज आई एम श्योर आपने बिंज वॉच किए ही होंगे. शी इज द वन एंड द ओनली छवि प्रधान. Hi Chavi, how are you? Welcome to Bollywood Binge and Beyond. Thank you so much for having me here and it's something new for me. I'm excited for this interview. Same here. It's all my pleasure to have you here. So what's up? Kya chal raha aajkal? Aajkal chal rahe original songs ke preparation. I'm writing things. I'm singer songwriter so right. Yeah, I'm writing a lot of stuff now. Covers se shuruaat kari thi but I think I'm turning more towards creating my own songs. Right. So, and one of your original songs was also picked up and produced along with Zee Music. Two of them. Yeah. Wow, I was aware of only one. I'm so sorry. So how was that experience? How was that feeling that I have made something that has been picked up? Yeah, it was lovely. I don't know how to describe it in words because it's Zee, obviously हम सबका सपना होता है कि यार come on एक कोई ऐसा label मिल जाए जिसके through हमारा गाना release हो. So that was amazing because both the songs that I wrote were in 2021. Okay. And I did not know how do I release because being an independent artist you have budget constraints and everything. A lot of issues, a lot of limitations are always there. Exactly. So I had written those songs a year back and then Zee approached me and was like, okay, so let's see what to do. And we released two songs with them. So right. Yeah. Can you sing one of those songs, jo bhi aapka mann kare dono mein se. Okay. All right. So my favorite is Aasa Hai Kya. आसा है क्या ये दिल लगाना मोहब्बतों में इसे डुबाना साजिशों में तेरी रह गई कई खुशियां जो सजाई थी खामोशियां के सुन ले तू मेरी जो बात ना कही वो आंखें कहेंगे. Lovely, so beautiful. I heard this song on one of your reels, and uske baad I was like, "Yaar, matlab I don't know why I get that, you know, very earthy feeling from your voice." Oh, wow. Matlab I don't know. I was immediately, reminded of if you've heard this song "Aise Kyun" from Mismatch, the new version, the Ghazal version. Yeah. I don't know why I was immediately reminded of that when I heard your voice. Wow. So. I feel that you have that, you know, Indian jo folk wala nahi hota. I don't know why, but I get that vibe from your voice. So how did this music journey start? Like, kahan se aayi wo motivation to get into music? So, yeah, I think it was from my brother. Okay. Because we both started off, like, घर पे हमने एक बैंड स्टार्ट किया. ही इज अ गिटारिस्ट एंड आई थॉट कि ठीक है तू गिटार बजा रहा है तो आई यू नो प्ले ड्रम्स. तो ड्रम्स लेके आए, मैं ड्रम बजा रही थी बट फिर पड़ोसी तो आई वाज लाइक यार तेरा सही है तू कहीं भी गिटार लेके चला जाता है यू प्ले इट राइट सो अनफेयर टू मी आई कांट प्ले ड्रम्स एवरीवेयर एग्जैक्टली यू आल्सो लर्न देन मैंने कहा सिखाओ सो ही टॉट मी एंड देन देयर ऑन आई वाज लाइक कि चलो ठीक है ऐसी कॉर्ड्स बजा रही थी सिंगिंग अलोंग राइट एंड आई रिकॉर्डेड अ सॉन्ग सेल्फी मोड में ऐसी फोन में रख के मैंने मॉम डैड को दिखाया पापा उसने यूट्यूब पे डाल दे तो मैंने कहा पापा क्या बात करता है मैं सिंगर मतलब तो ऐसे ही किया था राइट कहता था तेरे को क्या करना है डाल दे क्या हो गया ठीक है तो मेरे को आ गए 200 व्यूज मैं खुश फर्स्ट उस पे खुश क्योंकि 200 व्यूज तो मतलब आई नो मतलब फर्स्ट पोस्ट के हिसाब से तो दैट्स क्वाइट अ गुड अमाउंट ऑफ व्यूज एग्जैक्टली सो आई वाज लाइक मैं सिंगर बन उसके बाद क्या हुआ सेकंड सॉन्ग में काफी अच्छे व्यूज आ गए मेरे को वो मैंने बारिश में शूट किया था तो कुछ मौसम ने भी मेरे साथ यू नो कोलैबोरेट कर लिया तो दैट वाज अमेजिंग एंड तब से मेरा उस गाने पे आई थिंक 1500 व्यूज आ गए थे ओह वाओ दैट गेव मी अ पुश कि ठीक है अब कर सकते हैं ये डेफिनेटली राइट सो दैट इज हाउ इट ऑल यू नो स्टार्टेड बट आई डिड नॉट नो कि मतलब मैं ये प्रोफेशनली करूंगी या नहीं इट वाज अ हॉबी सो आई स्टार्टेड वर्किंग in an MNC. अच्छा, okay. हाँ, उसके बाद क्या हुआ कि वहाँ कर रही हूँ बट अपलोड भी कर रही थी साथ साथ में यूट्यूब पे तो एक गाना मेरा वायरल हो गया okay. It garnered 1 million views. Which one was it? सखियाँ.
ओके ठीक है. सो मैंने वो किया, मैंने कहा अब तो बस ठीक है, मैं क्यों करूँ जॉब. दैट डे आई लेफ्ट एंड गॉड हैज बीन ग्रेट कि मेरे को फिर से कभी नौकरी नहीं करनी पड़ी एंड दिस इज माय प्रोफेशन नाउ. इट वाज अ बिग रिस्क, मतलब वही है कि उस पॉइंट में यू आर लाइक ओके आई कैन डू इट, बट डाउट्स भी बहुत आए होंगे. सो वो डाउट को कैसे ओवरकम किया उस पॉइंट पे? आई थिंक फैमिली सबसे बड़ा सपोर्ट होता है बिकॉज यू डाउट योरसेल्फ अ लॉट. आई थिंक हमेशा एवरीवन डज, दैट्स द केस विद प्रीटी मच एवरीवन, कि अच्छा यार सिंगर बनूंगी, रिलेटिव्स क्या बोलेंगे कि अच्छा सिंगर है, करते क्या हो. हाँ, ये जो क्वेश्चन हर कोई पूछता है एंड इस एज में एवरीवन इज लाइक कि कहाँ जॉब कर रहे हो, क्या कर रहे हो. सो दैट्स व्हाई आई डोंट अटेंड अ लॉट ऑफ सोशल गैदरिंग्स. ठीक है, कोई बात नहीं. एक तो ये चीज भी बहुत है कि पता है यूट्यूबर्स एंड कंटेंट क्रिएशन को ना अभी तक भी लाइक हमसे ऊपर वाली जनरेशन दे डोंट कंसीडर इट अ करियर. मतलब उनको बोलो ना यूट्यूबर है तो पहले तो ये पूछेंगे वो क्या होता है. एंड उसको उनको समझा भी दो कि वीडियोस अपलोड करते हैं, वीडियोस बनाते हैं, लाइक ये करियर थोड़ा होता है. एक तो ये तो करते हो ठीक है, हाँ, काम क्या करते हो. वही तो. सो अभी तक वैसे ऐसा कुछ फेस करना पड़ा? अब जाके नहीं होता, बट एक साल पहले तक यही ये प्रॉब्लम थी. अच्छा गाना गाती है लेकिन करेगी क्या, करेगी. अरे मैं यही करूंगी. वही तो ना, द प्रॉब्लम इज कि व्हेन पीपल थिंक ऑफ सिंगर्स दे इमीडिएटली थिंक ऑफ बॉलीवुड. ये एक वो इंडी पॉप एंड इंडी सिंगर्स का जो पूरा कॉन्सेप्ट है ना वो बहुत कम लोगों की अंडरस्टैंडिंग के अंदर आता है, विच इज़ वेरी प्रॉब्लमैटिक इफ यू कम टू थिंक ऑफ इट. भाई बॉलीवुड छोड़ के भी लोग हैं जिनको गाना गाना आता है, जो अच्छा गाना गाते हैं एंड हु आर प्रोड्यूसिंग गुड म्यूजिक. आई थिंक वी नीड टू ब्रिंग बैक यू नो दैट अर्ली 2000s वाला एल्बम्स वाला एरा, जिसमें बिकॉज मोस्ट ऑफ आर सिंगर्स एक्चुअली केम आउट ऑफ दोज एल्बम्स. उसके थ्रू दे बिकेम वॉट दे आर टूडे. सो होपफुली इन 10 or 15 years विल ऑल्सो सी छवि बींग यू नो अ फुल फ्लेज्ड बॉलीवुड स्टार. बॉलीवुड में वैसे जाने का प्लान है? Yes, of course. वहाँ का है गोल मेरा. But I want to go there with my own unique songs. Right. And my own unique voice, obviously. And that's I think my USP. My voice is a USP. So I think I'd like to carry that in Bollywood. And I hope कि वो recognize करे इस चीज़. नहीं नहीं, definitely it will. Yeah. So what kind, like you said that ये चीज़ शुरू से नहीं थी. It was like when you started singing तो लगा कि okay, yes I can do it. So what kind of a place did music hold in your life before that? Like कभी भी ऐसे thought दिमाग में था कि music is something special and maybe I can do something of that sort? Nothing at all. I mean I am a still shy person. ऐसा नहीं है. मैं काफी introvert हूँ. I don't speak up a lot. But पहले भी से बचपन में मम्मा बोल रहे कि तूने बताया ही नहीं कि तू गा भी सकती है. तो मैंने कहा मैंने बोला था उनको कि मेरे को पहले सिंगिंग सिखा देते, आई वुड हैव बीन यू नो एकदम ऐसे क्लासिकली ट्रेंड अभी तक. वो बोल रहे यू वर सो शाय, यू डिड नॉट इवन डांस और सिंग, वट एवर, यू वर लाइक अ क्वाइट किड सिटिंग इन द कॉर्नर. अच्छा ऐसे बैठे हैं, हाउ वुड आई नो. कहीं भी ठीक है, बात तो सही है. बट माय फैमिली has been of this background. I mean, my aunt is from the event industry. Achha, yeah. Okay. My mom was the first anchor in the northern region of India. Wow. Yeah. My brother obviously has his own band. Yeah, dad was a choreographer earlier, then he started off with this business. So, sabka kuch na kuch artistic background reh chuka hai. So, that is probably wo genes jo hain, ek separate form lekar music ki form mein they came out with you. Exactly. I've seen your reels and your shorts. मतलब mostly जितने भी content creators होते हैं उनका like content is good, but your content is not just good, it's also produced very well. Like the lighting, the production value. So what kind of an effort goes into that? Oh my god, don't even ask. So for like I record my songs first, obviously. Right. And sometimes my brother helps me, sometimes my mom is there to shoot my videos. Right. But otherwise, when they're not there, it's very difficult for me because sara lighting wagera, what do I do is guitar ko aise main rakhti hu samne object bana ke usse puri lighting kara. Ha. Theek hai, to dekhti hu ki yahan se lighting theek lag rahi hai. Sahi lag rahi hai. Theek hai, pura focus adjust karti hu. गाना पूरा गा दिया, ठीक है, जाके देखा फोकस में ही नहीं थे. अरे भाई, so then sometimes I keep my cats
जहाँ पे मैं बैठूंगी, I keep my cats. अच्छा, then you see पहले कि मैं, अच्छा ठीक है यहाँ पे फोकस आ रहा है, then I record और फिर शूट करती हूँ. तो हाँ tedious होता है, but then you need to upload good content because right, exactly. content हर कोई निकाल रहा है, but how are you different? Exactly, what is that one thing that keep stands, that makes you stand apart from others? And beautiful content, मतलब जैसी lighting and all है, and in general the whole production value is really amazing. मतलब वो proper जिसे कहते हैं ना professionally shot videos वाली proper feel आती है उनको देख के, seriously. It is like मतलब मजा आ जाता है देख के. So talking about your work, your one of your songs got even shared by YRF's official page on Instagram. पठान का जो आपने बेशरम रंग का वो किया था, how was that feeling? Yeah, that is huge. Like I woke up one morning and shared it, and there was this another song, Diljit ka gana tha, Lover. Right. So my friends called me up ke I was taking a bath. तो मम्मा ने बोला चलिए तेरा फोन आ रहा है. मैंने कहा अच्छा दूर तूने देखा क्या है? मैंने कहा नहीं देखा. इधर दिलजीत ने तेरी वो गाना शेयर किया. व्हाट? तो वहाँ से मम्मा को किसी ने कॉल किया कि छवि की वीडियो दिलजीत ने शेयर की. मैं तो बस बस हो गया, ठीक है बस एस्टैब्लिश कर लिया अपने आप को एकदम बढ़िया. But that kind of recognition is also great. I mean, hundreds of people out there make covers. Yeah. Hundreds of them upload them. Hundreds of them tag him on a daily basis. Exactly. उनके tag section में जाओ तो मेरे ख्याल से 100 videos तो daily के होते हैं. To be recognized out of those by the OG singer of the song, it's amazing. Yeah. But that sort of obviously clears out the fact that there is this talent in you that बहुत अच्छे से उसको use किया जा सकता है to make something bigger. Yeah, true. Having like not coming from you know a background of music particularly, जैसे हम nepotism की बात करते हैं Bollywood में बहुत ज़्यादा. So what was that moment in your journey that sort of made you feel कि okay I've established myself? Established myself. Although I don't feel that yet, but I think the two song releases from Z were like okay, I'm going in the right direction. Right. It's not like ki acha haan singer hai covers upload kare, because you know you're growing old. Right. Exactly. And you can't just be uploading covers on YouTube or Instagram and whatever. Right. Always create content. Hai na? पैसा भी इंपॉर्टेंट है. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. You need to earn bread and butter. You need to provide your family, yourself. तो जी के बाद मुझे ऐसा लगा कि हाँ मैं कुछ कर रही हूँ शायद. बट अभी भी डाउट्स आते हैं खुद पे. बट जब भी डाउट्स आएंगे मैं हमेशा अपना कोई गाना लिख लेती हूँ. आई एम लाइक कि ठीक है यार, यू आर क्रिएटिव, डू दैट. एग्जैक्टली. ऐसा नहीं होता कि अब यू नो आई टेक इंस्पिरेशन फ्रॉम अरिजीत सिंह, जैसे वो गुरुकुल में रिजेक्ट हुए थे, है ना. नाउ ही इज द नंबर वन सिंगर, कोई उनको बीट नहीं कर सकता कोई. एब्सोल्युटली. सो यू नेवर नो, यू जस्ट हैव टू गिव योर बेस्ट इन लाइफ, यू नेवर नो व्हाट हैपेंस इन फ्यूचर. एग्जैक्टली. वही बात है ना कि काम करना है. इट्स जस्ट दैट या तो किसी ऐसी जगह पे काम कर लो जहाँ यू आर नॉट हैप्पी और बस अपने आप को चैलेंजेस आई जा रहे हैं, करते जा रहे हो, परेशान हो रहे हो. या फिर चैलेंज तो हर जगह ही आना है. माइट एज वेल face those challenges in a career, in a field jahan par you have interest or khush hoke at least tum kaam kar sakte ho. So I'll tell you an interesting story. To kya hua, main Noida sector 15 mein kaam karti thi, yahi pe hi hai. Acha, okay, kafi paas yahi pe. So the thing is ki agar main wahan se nahi nikalti to shayad main yahan pe nahi aati. 15 से 16 का एक्चुअली रास्ता छोटा है लेकिन जर्नी बहुत बड़ी है. या सो इससे पहले क्या हुआ था, एक मैंने इंटरव्यू दिया था मिर्ची पे, वीडियो मिर्ची. सो मैं भाई को ही बोली, मैंने कहा यार सेक्टर 15 से नहीं निकलती तो इसी के ऑपोजिट बिल्डिंग थी मेरे ऑफिस के सामने ही मिर्ची का वो था. कितना ही डिस्टेंस. एग्जैक्टली. इट टुक मी इयर्स टू कवर दैट डिस्टेंस. एग्जैक्टली. सो आफ्टर ऑल व्हेन यू डू अपलोड your videos on YouTube, on Instagram, I'm sure that Virat Kohli ne bhi slump dekha hai, toh slump toh aate hai, kabhi kabhi views nahi aate. And the kind of work that actually goes into creating those videos, mental health hamper karta hai wo cheez? Of course, it does. Toh kabhi kabhi ekdam aise depression sa hota hai, you cry. Right. You know, yaar, ek cheez kar rahe hai zindagi mein, wo bhi proper nahi ho pa rahi hai. Wo bhi dhang se nahi ho pa rahi hai. Toh, but then I don't blame the algorithms. Right. There's so many people creating content. Every second new content is coming up. भर भर के आपकी funny videos आ रही हैं, rant videos आ रही हैं, पता नहीं क्या क्या आ रहा है. Right. So
ठीक है, अब मैं अपना कंटेंट निकालती हूँ. Right. पसंद आ जाए तो आ जाए, नहीं आया तो नहीं आया. आई एम जस्ट क्रिएटिंग कंटेंट. राइट, इट्स अ पार्ट ऑफ यू नो द होल थिंग. हाईज एंड लोज तो आएंगे ही आएंगे. अगर लो आया कोई नहीं, कल वाली अगर आज वाली वीडियो पे कुछ के व्यूज आए, कल वाले पे मिलियन भी आ जाएंगे. टेंशन मत लो. एग्जैक्टली, सो कीप गोइंग. ऐसा कुछ नहीं है कि रुक जाओ. बट हाँ, मेंटल हेल्थ, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, ये सारी सोशल मीडिया ऐप्स जो है ना, ओ माय गॉड, बहुत ज्यादा खराब हो जाती है. आई कैन अंडरस्टैंड. तो ऐसे टाइम पे लाइक व्हेन डेज व्हेन यू आर रियली फीलिंग डाउन, व्हाट इज दैट वन थिंग और कपल ऑफ थिंग्स दैट रियली ब्रिंग्स यू अप, बैक अप? आई टॉक टू माय फैमिली अबाउट दिस एंड दे लाइक हां ठीक है, टेक अ ब्रेक. बट मैं सो ब्रेक भी नहीं लिया जाता कि अच्छा ब्रेक ले लूं फिर पीछे रह जाऊं. दिमाग में चलता रहता यार, नहीं कर ही लेते हैं यार, काम ही कर लेते हैं. तो मेरे भाई ने मुझे बोला थोड़ा सा ब्रेक ले, आराम से देख, क्रिएट समथिंग न्यू. तो मैंने कहा अच्छा ठीक है, रुकती हूँ. तो मैं रुकी एंड हाँ, वो फायदा दिया उस चीज़ ने मेरे को, क्योंकि मेरा दिमाग शांत हुआ. उसके बाद नई चीजें आई, बिकॉज क्रिएटिव प्रोसेस में ना हमेशा एक ब्लॉक आ जाता है किसी ना किसी पॉइंट पे, डेफिनेटली. हाँ, यू नीड टू स्टॉप एंड रीवैल्यूएट द सिचुएशन कि अच्छा आप सेम कंटेंट निकाल रहे हो, उसमें क्या चेंज. राइट, एग्जैक्टली. देयर आर लॉट ऑफ पीपल सिटिंग विद अ गिटार एंड यू नो मेकिंग वीडियोस, हाउ आर यू डिफरेंट? एग्जैक्टली. प्रोडक्शन क्वालिटी अच्छी कर दी, बट उसमें भी आपको कुछ ऐसे मैशअप्स निकाल दिए या कुछ म्यूजिक के साथ ही ऐसा खेल दिया, तो वो कहीं ना कहीं बस एक यूनिक पॉइंट आ जाए काम का. हां, तो वो बाकी खाना खाना इज ऑलवेज खाने. मतलब आई थिंक लोग कहते हैं कि मतलब ठीक है, स्ट्रेस ईटिंग एंड ऑल नहीं करनी चाहिए, बट एक वो कॉमिंग फीलिंग ना खाने से आ जाती है. अपना फेवरेट खाना मंगाओ, बस एंड खाने के बाद जो नींद आती है, बढ़िया एकदम. लंच के बाद काम किया नहीं जाता यहाँ पे. आई एम श्योर. टॉकिंग अबाउट मेंटल हेल्थ, मतलब कई बार ऐसे पॉइंट्स आते हैं. सो व्हाट इज योर मी टाइम रेसिपी? मतलब समथिंग दैट जो सब हटा के यू आर लाइक ठीक है, इफ आई नीड अ ब्रेक, देन आप अच्छे से ब्रेक इंजॉय करते हैं. तो what all do you like to do during that time? Not much, I just start dancing. You know, I love dancing and I make my own steps sometimes. Agar meko usme se kuch content milta to main Instagram mein. Are badhiya. So yeah, it's like I dance is my escape. To wo main karti hu. Baki I go out on long drives. Right. फ्रेंड्स ऐसे इतने सारे हैं नहीं, जितने थे वो सब बाहर चले गए. इट्स जस्ट मी नाउ. तो मैं गाड़ी उठाती हूँ, अपना निकल जाओ. बढ़िया, बस फिर पेट्रोल प्राइसेस इतने हाई है तो वापस आ जाती है. फिर रियलिटी चेक मिल जाता है, नहीं यार छोड़ो. सो मेनी ऑफ योर वीडियोस रियली वेंट वायरल, स्पेशली योर ऑडियोज, लाइक इन दिनों एंड एक दो और थे, मतलब 7.2 मिलियन व्यूज. सो व्हेन यू सी पीपल क्रिएटिंग देयर ओन वीडियोस ऑन योर ऑडियो, वो कैसी फीलिंग होती है? डज इट फील लाइक कि okay wow, this is something that I've done? Yeah, obviously it's amazing because ek song tha mera zara zara, that went viral, that has garnered over 12.4 million views on Instagram and 3.5 million on YouTube. Right, so that's an amazing feeling. People are like, yaar upload the full song, where is the full song? Sometimes you know aap thode se curious ho jate ho ki acha apna naam type karke dekhte ho Google pe kya aata hai. Exactly, to wahan pe Google pe type kiya apna naam chahiye छवि ऐसे, तो उसमें ना आया कि ओके फुल सॉन्ग जरा जरा इन दिनों फुल सॉन्ग. इसका लोग काफी लोगों ने ये चीज सर्च करी हुई थी. एग्जैक्टली, सो पीपल आर एक्सपेक्टिंग मी टू पुट आउट यू नो द लॉन्ग वर्जंस. राइट, बट देन फिर वो लॉन्ग वर्जन डाल दो तो कोई दिखता नहीं. छोटा वर्जन ही ये प्रॉब्लम है. मतलब मेरे ख्याल से अभी लेटली बूम पे जो चीज है ना वो शॉर्ट फॉर्म कंटेंट है, चाहे फिर वो यूट्यूब ही क्यों ना हो. यूट्यूब जबकि बना लॉन्ग फॉर्म के लिए, बट स्टिल शॉर्ट फॉर्म चल गया. हाँ, इसीलिए ये फायदा रहता है. बिकॉज आई थिंक 3 सेकंड्स का होता है लोगों का अटेंशन स्पैन. वी आर जस्ट लाइक गोल्ड फिशेस नाउ. हाँ, एग्जैक्टली. इसे स्वाइप करने का जो फायदा मिल गया है ना, बस वही स्क्रॉल ही करते रहते हैं पूरे दिन बैठ के. एक घंटा बीत जाता है. बहुत कम कह रहे हो आप. एक घंटा इज नथिंग, एक घंटा तो ऐसे चला जाता है. दैट्स अ वर्कप्लेस फॉर मी ना, तो मैं ज्यादा रहती हूं. सो टेल मी दिस, हमने सबने देखा मतलब टीवी में, मूवीज में एंड इन जनरल भी, लड़के कैंटीन में गिटार लेके बैठे हो तो ओहो भाई भी क्या आती है, लड़कियां वैसी फिदा हो जाती है. तो कभी आपको वो फायदा मिला दैट आप बढ़िया गिटार लेके बैठे हो कहीं पर एंड यू नो यू गेटिंग अ लॉट ऑफ मेल अटेंशन, उस चीज का फायदा मिला कहीं? मेल अटेंशन वैसी लड़कियों को इतनी सारी मिल जाती है, गिटार की जरूरत नहीं है. कभी कभी तो अनरिक्वायर्ड भी मिल जाती है. बट आई थिंक
फायदा हाँ मिला ही होगा. मैंने इस चीज पे इतना ध्यान नहीं दिया कि हाँ ठीक है आ रहे लोग, अच्छा ठीक है, लाइक वाओ यू सिंग यू प्ले गिटार, हाँ ठीक है, बिकॉज़ एवरीवन इज डूइंग इट नाउ. हाँ ये भी चीज है, नथिंग स्पेशल कि मैं ऐसे वायलिन बजा रही हूँ. वायलिन हाँ, शाहरुख खान का वो था ना वायलिन बजाते हुए जो पूरा सीन था, कुछ कर नहीं रही. हाँ अटेंशन तो मिली है ऐसे मतलब स्कूल कॉलेज में ये तो होता होगा लाइक इफ यू आर प्लेइंग अ गिटार तो लोग आके आसपास बैठ जाते होंगे. स्कूल में ड्रम प्ले किया एंड उसके बाद जो अटेंशन मिली मुझे भाई रॉक स्टार, वैसे ड्रम से एकदम रॉक स्टार वाइब्स आती है. लड़के तो छोड़ो, मुझे तो इंटरेस्ट मतलब ऐसा था ही नहीं कि यार मुझे सब सब पागल टीचर्स मेरा नाम जान रहे हैं जिनको मैं नहीं जान रही. That is nice. And you also mentioned your cats. Yep. So you are a cat parent, you are a cat mommy. How is that like? Because I am a dog person. Okay. And I don't know, पता नहीं जितने भी लोगों से मैंने सुना है ना, they say कि cats are not friendly. Is that so? Is that real? Or is it a myth? Dogs are very friendly. उनके comparison में देखोगे तो cats are like, dogs are like small children, young children, and cats are like teenage. Oh, that's a very nice, analogy to actually. Yeah, okay, because they don't care. Like, अच्छा आ गए हो घर, ठीक है खाना दे दो. तो they won't wag their tails or whatever, but they'll show you their love. ऐसा नहीं है कि emotional हो जाते हैं. If I go out for my shows and everything, 3-4 दिन के लिए बाहर हूँ तो हाँ खाना नहीं खाते, skip कर देते हैं, थोड़े उदास से बैठे हैं, तो वो चीज़ होती है. बट हाँ ऐसा नहीं बोलूंगी कि मैं वो बहुत प्यार करते हैं आपको. सो आई हैव टू कैट्स, वन इज केनी मेल एंड ज़ोई इज फीमेल. ओके, ज़ोई इज वेरी फ्रेंडली. केनी स्टिल बाइट्स मी. हाउ मेनी इयर्स हैज इट बीन? इट्स बीन 5 years. वाओ. केनी को एंड ज़ोई इज लाइक शी इज गोना टर्न 1 year इन जून. शी इज वेरी यंग. या शी इज वेरी यंग. सो केनी और ज़ोई अपना खेलते रहते हैं एंड रात को तो नींद मिलती है कि नहीं मिलती? मुझे नहीं मिलती, 3 बजे सोती हूँ मैं, बिकॉज उनका प्ले टाइम 12 से 3 का होता है. अरे बाप रे. अच्छा वो खेल, ये तो काफी इंसानों वाला बर्बाद साइकिल हो गया. जो मतलब हम स्क्रॉल करते हैं वो खेलते हैं, एटलीस्ट दे आर डूइंग समथिंग प्रोडक्टिव. बट देन वो सोते उस टाइम पे ना जब मेरा काम करने का टाइम. हाँ हाँ एग्जैक्टली, ये प्रॉब्लम है दिन भर. तो वो आराम से सो रहे हैं, मतलब पूरा 7-8 घंटे सो ही जाते हैं. हाँ ठीक है यही पे कोई टेंशन नहीं है. बट हाँ जैसे ही मेरा सोने का टाइम होगा लेट्स प्ले. ये बहुत प्रॉब्लम वाली चीज है यार. बी इट डॉग और कैट दोनों राइट. ये होता ही है कॉमन, ये चीज तो है फॉर श्योर. सो यू आल्सो डू गिग्स आउटसाइड लाइक, सो व्हाट डू यू फील इज बेटर लाइक, मतलब लाइव ऑडियंस के सामने परफॉर्म करना या फिर अपने लाइक अपने स्टूडियो में रिकॉर्ड करना, अपने रूम में रिकॉर्ड करना, व्हिच इज बेटर? सो आई हैव आई एम एन इंट्रोवर्ट, अभी बताया मैंने आपको, तो ऑब्वियसली मेरे को घर पे बैठ के ऐसे एक उसके सामने बहुत अच्छा लगता है. right. ठीक है मैंने कर दिया परफॉर्म, लाइव भी वहीं से कर दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है. बट देन व्हेन आई गो आउट फॉर गिग्स, यू नो आई हैव टू टेक आउट अनदर पर्सनालिटी ऑफ माइन, वेरी आउट गोइंग. स्टेज पे आई कांट बी लाइक अच्छा ठीक है मैं बस गाने गा रही हूँ. राइट, वहाँ पे यू हैव टू बी अ फुल ब्लोन परफॉर्मर. एग्जैक्टली, तो मतलब ऐसे ऑडियंस के बीच में जाके उनसे गवाना मैं ऐसे नहीं कर सकती ये चीज. बट व्हेन आई एम ऑन स्टेज आई एम अनदर पर्सन, आई एम वेरी आउटगोइंग, वेरी अप्रोचेबल. जैसे स्टेज से उतरती हूँ माइक हाथ से हटता है, ओके वंस अगेन ऑकवर्ड. दैट्स मी. बट ये आई थिंक लाना पड़ता है, आई थिंक it comes with the art form also, I would say, because after all if you are supposed to be a singer you're supposed to perform on stage. So starting mein jab start kiya tha wo stage fright aaya tha. Ek din jaise pehla gig tha mera, ek din pehle maine kuch khaya hi nahi. Are baap re, maine kaha mama bahut tension hai, nervousness, pata nahi kya karungi main wahan pe. To but jab first day bahut acha tha like okay, but I still get jitters before the gig. Right बट स्टेज पे चढ़ते ना वो गायब हो जाता है. गायब हो जाता है, बिकॉज़ वंस यू इन यू नो योर ज़ोन तो फिर वो प्रॉब्लम नहीं आती होगी. सो आई परफॉर्म लाइक इन कॉन्सर्ट्स, इन वेडिंग्स एंड ऑल, तो मेरे को कॉन्सर्ट्स का ऑब्वियसली अच्छा लगता है, बिकॉज़ यू नो यू हैव योर ओन एज ग्रुप ओवर देयर. राइट दे रिलेट टू योर सॉन्ग्स बेटर रादर देन यू नो वो गाते हैं साथ में एकदम. But there was a wedding I performed at. वहाँ पे ना everyone was like 45 and above. अरे like यार यहाँ क्या करूँ मैं? But I sang my song. They enjoyed more than most of the 18 to 25 year olds. Really? Yeah, they were singing along stage पे आ गए. They're like singing along and मैंने कहा यार वाह यार सही है.
मतलब यूजुअली हम वही एक्सपेक्ट करते हैं कि उस एज ग्रुप के लोग उतना शायद ना अप्रिशिएट करें, बट करें ना, दैट इज ग्रेट. बहुत अमेजिंग शो था यार, दैट वाज लाइक वन ऑफ द बेस्ट वंस. वाओ, मतलब वही है ना कि बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड जगह से एकदम परफेक्ट रिस्पांस मिल गया. सो दैट डे आई केम टू नो कि यार एज से रिलेटेड नहीं होता फन. समटाइम्स 18 ईयर ओल्ड्स आर वेरी बोरिंग. हां, ये भी है, वेरी स्नूटी. दे आर लाइक कि नहीं ये नहीं चल रहा, हटाओ, प्ले द डीजे मैन. हां, एग्जैक्टली. एज से फर्क नहीं पड़ता, इफ पीपल आर एंजॉयिंग तो इट्स द म्यूजिक दैट इज मेकिंग देम एंजॉय. It's your talent that is making them enjoy. Yep. You also did the playback for Please Find Attached. It is one of my favorite shows. Wow. मैंने season one, season two दोनों देखा है and I loved. Season one में तो मेरे ख्याल से उतना music नहीं था. Season two was the one that had the proper background score and everything. Yeah. So did you like get to meet the cast and did you record something with them? Yeah. It's very sad that I'm in Delhi. Believe me, I say that every day. Although I love Delhi, I'm born and brought up here only, but all the opportunities are in Mumbai. Mumbai, that is true. That is very true. Related to my profession. Right. So what happened is, they were like, okay, we'll be requiring you as well for the shoot. I got really excited, okay, I'll, you know, get to meet my favorite influencers and, you know. So then they said ki acha abhi to ye bahut jaldi jaldi shoot ho raha hai, so we just need the audio fatafat. Are yaar, barkha hai na Ayush se milne ka fayda, wo mila hi nahi yaar. Main agar Mumbai mein hoti na, so definitely I would have met them, you know. Right. Made a few reels maybe, hai na, maza aata. Exactly. So ye mujhe ek thoda sa aisa rahega dil mein ki yaar mil nahi paye, but then it was amazing, you know, composing music for them. So they gave me the lyrics and they said ki aapko compose karna hai, you have to sing the song. I mean, okay, fine. So I composed it with my brother. Okay. And I sang the song. So yeah, it was lovely, you know, singing that song and seeing ki acha wo itne recognized platform pe hai. Exactly. Kafi logon ne reels bhi banayi us gaane pe and it went like viral for that period jab the show was airing the second season. Yeah. But it's really great. And since you are a singer, तो कुछ गाने तो आपसे हमको अच्छे से गवाने ही पड़ेंगे. So let's play a game, ठीक है? I will give you, I will ask you a certain question, and you don't have to reply. You have to sing. So if I say your favorite song, you have to sing the song. You don't have to tell me कि कौन सा गाना है, ठीक है? Let's play. चलो ठीक है. इसी से start करते हैं. Your favorite song. Okay. तू इजाजत दे तुझसे थोड़ा प्यार मैं कर लूं जाने जा बैठ मेरे सामने खाली दिल खाली नजर भर लूं जाने जा तू खफा हो जाए रात भी हो जाए दिन तेरे आंचल में छुप जाए. बहुत ही इतना प्यारा गाना है अदनान सामी का एंड वाओ. एग्जैक्टली, दिस इज लाइक वो यू नो अर्ली ऑन के गाने जो एकदम छोटे होते हमने सुने थे, नए नए गाने एकदम सुने हुए. सो दे ऑल देर इम्प्रिंटेड इन आवर हेड्स कि वो कभी निकलेंगे नहीं. अर्ली 2000s, मिड 2000s वाले गाने. बेखबर है तू बेसबर हूँ मैं चाहूँ भी तो कह ना पाऊँ क्यों तुम्हें जाना छोड़ दो आजमाना रह दो ना तुम यही कहीं बन के बाद जो बरसे नहीं रह लो ना तुम यहीं कहीं. Lovely. And this is? So this is रह लो ना तुम. I just forgot the lyrics. 2020 का theme song है, so yeah. But yeah, this was the first ever song that I wrote. And it was a breakup song kind of, you know, कि मतलब breakup भी नहीं, it was a song just about heartbreak kind of. Probably you're calling out someone जो आपकी ज़िंदगी से जा चुके, that can be anybody, your best friend, your boyfriend, girlfriend, your maybe somebody, you know, has left you, you know. Right. So
कोई भी हो सकता. Did it stem from a place of heartbreak? No, it led to a heartbreak. Oh, ये तो उल्टा हो गया. Like मैं happy song लिखूंगी क्योंकि क्या हुआ, मैंने गाया उसके बाद same situation मेरे साथ हुई. मैंने कहा am I predicting future now? Through my songs. My God. So मैंने फिर happy song लिखा. तो यू ही जो अभी से release हुआ था वो बहुत happy song लिखा. Like okay कोई बात नहीं, relationship में हूँ नहीं हूँ तो अभी तो खैर सिंगल हूँ, बट मैंने कहा हैप्पी लिखती हूँ तो क्या पता मैनिफेस्ट हो जाए कुछ. क्या पता, क्या पता हम बन जाए आपका करण जौहर का मैनिफेस्टेशन काउच. ओके, योर फेवरेट कवर दैट यू सैंग फॉर एनी सॉन्ग. और सम मैशअप आल्सो, मैशअप्स भी आपने काफी क्रिएट करे, सो मैशअप भी चलेगा. आई थिंक मुझे वो गाना बहुत अच्छा लगा था अपना, अली सिटी का. चन के था गुजारे आई रात वे मेरा जी दलीला देवात वे हो चन के था गुजारे आई. उससे कहते वायरल गाना, मतलब इट वेंट ऑन एंड अभी भी कितने उसके वर्जन आते रहते हैं एंड दे कीप ऑन गोइंग वायरल. ये तो मेरी पर्सनल चॉइस थी. Why is this becoming, you know, something that is of public domain? It shouldn't. Like, when somebody comes and says, "तूने चांदनी रात सुना अली सेठी का?" It's like, shut up. That was my personal jam and you did not even know that person existed. Exactly. Now, Pasoodi has come, तो तुम लोग बन रहे हो अभी कि चांदनी रात सुना, intellectual बन रहे हैं कि चन कितना सुना. राइट, ये चीज मेरे को कल ही, आई हैड अनदर इंटरव्यू एंड समवन सेड द सेम थिंग कि यार ये इंस्टाग्राम के चक्कर में ना जो एकदम जिसे कहते हैं ना अननोन जेम्स, जो एकदम वो थे कि इट इज माय थिंग, आई लाइक दैट, वो अब पब्लिक डोमेन में आ चुके हैं एंड एवरीवन इज फॉनिंग ओवर दोस सॉन्ग्स. एग्जैक्टली, आई थिंक दिस आल्सो हैपेंड विद अली जफर. सही में, एग्जैक्टली, झूम कितना पहले आया था एंड नाउ everyone loves it. कोई वो चार्म बचा ही नहीं उसका कि यू नो कुछ सिर्फ कुछ लोगों को पता है एंड सम पीपल लाइक इट, वो बचा ही नहीं कुछ. बुरा लगता है यार, लेकिन अच्छा भी है वो आर्टिस्ट के लिए. हां, ऑब्वियस आर्टिस्ट के लिए. एग्जैक्टली, यू कैन डेफिनेटली रिलेट. एंड थैंक यू सो मच फॉर कमिंग टू बॉलीवुड बिंज एंड बियॉन्ड विद मी. एंड बहुत मजा आया, आपकी स्टोरी सुन के बहुत मजा आया, गाने सुन के बहुत मजा आया यार. थैंक यू सो मच. एंड आफ्टर सीइंग सो मेनी रील्स ऑफ योर्स, आपको लाइव देख के तो वो तो फीलिंग ही अलग है. आई मीन आई एम मिसिंग प्लेइंग, यू नो, राइट नाउ बिकॉज़ मेरा ओरिजिनल का इतना ज्यादा बिजी शेड्यूल चल रहा है, परफॉर्म नहीं कर पा रही, बट यस आई विल बी बैक. Yes. कोई नहीं, वंस यू बिकम दैट बॉलीवुड स्टार ना एकदम याद रखना कि निहारिका फिर से इंटरव्यू करेगी उस टाइम पे आपकी. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग टू बॉलीवुड बिंज एंड बियॉन्ड, इट्स ऑल माई प्लेजर. थैंक यू, कीप लिसनिंग टू बॉलीवुड बिंज एंड बियॉन्ड ऑन एबीपी लाइव पॉडकास्ट.